Hi Ghanshyam, I hope you're doing good. Thank you very much. You're doing very wonderful job. My best wishes with you. Good luck. इसी तरह आप हेल्प करते रहिए यंग क्रिकेटर्स को जो आपके पास ग्लव्स बनाने के लिए भेजते और जो भी सामान आपके पास भेजते बनाने के लिए आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आप उसको इसी तरह करते रहिए और यंग क्रिकेटर्स को आप इसी तरह हेल्प करते रहिए। नमस्ते सर, यूसुफ पठान सर का बहुत बहुत धन्यवाद जो आज उन्होंने मेरे बारे में एक वीडियो बना के भेजा है। और जिस प्रकार से सर ने बताया कि ग्लोव्स रिपेयरिंग का पूरे इंडिया से मेरे पास ग्लोव्स आते हैं, तो मैं सर को यही बोलना चाहता हूँ कि बहुत ये ईमानदारी से और सभी जो इंडिया के क्रिकेट प्लेयर हैं जो फाइनेंशियली जिनको सपोर्ट है नहीं है, उनके लिए मैं बहुत ईमानदारी से काम कर रहा हूँ और आगे भी सर से प्रॉमिस करता हूँ कि करता रहूँगा। और आपने जो टाइम निकाल के मेरे लिए जो 2 शब्द बोले, इसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ। ओके, थैंक यू सर।